एक देसी गांव का तोता हर रोज खेत के बीचों बीच बैठकर एक छोटा सा बीज बोता था। प्यार से पानी देता, पंखों से हवा करता और कुछ ही दिनों में वहां उग आया एक प्यारा सा पेड़। तोते ने सब पर गर्व से चिल्लाया, देखो मेरा पेड़। लेकिन तभी आसमान काला हुआ और लाखों मक्खियों का तूफान आया। उन्होंने पेड़ की एक एक पत्ती चट कर दी। पेड़ खड़ा था लेकिन खाली। तोता दुखी हो गया, उसकी आंखें भर आईं। लेकिन तभी जमीन से एक छोटा सा नया पत्ता उगता दिखा। उम्मीद जिंदा थी। और फिर तोता रो रहा है क्योंकि तुमने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।